आज मेरे पास एक नॉर्मल सा होम थिएटर का बोर्ड आया है, तो इसमें तो दिखाने का कुछ रहता नहीं है, इसलिए इसका वीडियो हम बहुत कम ही करते हैं। तो इसमें हमको फॉल्ट थोड़ा सा दूसरा टाइप का लगा, इसलिए हम इसका वीडियो बना रहे हैं। जैसा होता है कि 3 गो आईसी रहता है, इसमें भी 3 गो आईसी ही है। और ये यहाँ पर जो 2 गो कंडेंसर है, ये दोनों कंडेंसर ख़राब हो चुका था। इसके जगह पे हम यहाँ पे कंडेंसर को चेंज किए हैं। अब इसको हम पलटते हैं। इस बोर्ड को हम पलट दिए हैं, तो यहाँ इसका 3 गो आईसी है। ये है इसका सबवूफर के लिए, ये आईसी इसका छोटा जो बॉक्स रहता है 2 गो, उसका एक बॉक्स इसके लिए और एक बॉक्स है इसके लिए। तो इसका प्रॉब्लम, एक सेकंड। हाँ, तो इसमें जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम पहले हम बता दें। ये बोर्ड में आईसी शॉर्ट है, मतलब हमिंग का साउंड आ रहा है। तो ऐसा जब होता है तो मतलब कोई ना कोई एक आईसी शॉर्ट हो सकता है, या तीनों शॉर्ट हो सकता है, या 2 गो शॉर्ट हो सकता है, आईसी शॉर्ट होता है। तो हम पहले ही इसमें हम ढूंढ लिए थे, तो इसका प्रॉब्लम ये आईसी से आ रहा है। तो ये जो आईसी शॉर्ट है, करीब से दिखाने का कोशिश करते हैं, एक सेकंड। ये जो आईसी शॉर्ट है, ये जो आईसी होता है, इसमें जो 3 गो पिन है, ऊपर जो 3 गो पिन रहता है, नीचे 2 गो पिन रहता है। तो ऊपर 3 गो पिन में एक +15, -15 और नीचे यहाँ पे ऑडियो इनपुट और यहाँ से ऑडियो आउटपुट ये होता है। तो यहाँ का कनेक्शन जो भी है, सबका कनेक्शन यहाँ पे किया हुआ है। सिर्फ एक पिन है जो आउटपुट का पिन है, ये इसका आउटपुट का पिन है। ये पिन को हम यहाँ से ओपन कर दिए हैं। इस पिन को ओपन करने पर इसमें कोई शॉर्ट नहीं दिखा रहा है, इसमें कोई शॉर्ट नहीं है। मतलब अगर हम अभी सप्लाई देते हैं, अगर हम इसमें अभी सप्लाई देते हैं, यहाँ ट्रांसफार्मर को हम निकाल दिए हैं और बोर्ड को भी निकाल लिए हैं। ये इसका नेगेटिव के साथ कनेक्शन किया हुआ है मल्टीमीटर में, और ये 3 गो तार इसका ट्रांसफार्मर का है, और ये 2 गो तार ऊपर का लगा हुआ है। सब ऊपर का जो तार स्पीकर लग रहा है, स्पीकर एक ही को लगाए हैं, इसमें भी पता चल जाएगा। तो अभी इसमें हम सप्लाई देते हैं, सप्लाई हम सीरीज़ में ही देंगे। रोड साइड में मेरा सर्विस सेंटर है ना, बहुत साउंड आता है। तो हम इसमें सप्लाई दे दिए हैं। अगर यहाँ पे हम आईसी में टच करते हैं, साउंड आ रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, फ्रेश साउंड आ रहा है, साउंड इसका फ्रेश है। वोल्टेज भी देखते हैं, वोल्टेज भी सही होगा। इसमें हम लिख के रखे हैं कहाँ पे कितना वोल्टेज आता है। तो लाइट आ रहा है, यहाँ पे ठीक से सेटिंग नहीं है, यहाँ पे 14 वोल्ट आ रहा है। अब यहाँ का माइनस वोल्टेज जो है, ये इसका माइनस वोल्टेज का प्लॉट है, या मतलब पिन है। यहाँ देखते हैं, यहाँ भी वोल्टेज सही है, -14 है। इस पिन में +14 और
इस पिन में -13 सही है। अगर इस यहाँ जो हम पिन को निकाल दिए हैं, इस पिन को हम जब भी हम यहाँ पे शॉर्ट करते हैं, सोल्डरिंग को ओपन कर दिए हैं, ये सोल्डरिंग करके रखे हैं, ठीक से दिखाने का कोशिश करते हैं। इस पिन को अगर हम लगाते हैं, शायद आपको सुनाई दे रहा है, हल्का सा एक हमिंग का साउंड आ रहा है। और जब लगाते हैं, ये आईसी भी बहुत हीट हो रहा है, हीटसिंग यहाँ पे बहुत हीट हो रहा है। इसको अगर हम नहीं लगाते हैं तो सब आईसी ओके है, इसका मतलब कोई हीट इसमें है नहीं, इसमें कोई अभी हीट है नहीं। जब भी इसको हम इस पिन को कनेक्शन करते हैं, ये इसका आउटपुट वाला पिन है, एक सेकंड सप्लाई को ऑफ करते हैं। ये जो पिन है ये इसका आउटपुट का पिन है, मतलब यहाँ से स्पीकर आउट हो रहा है, सॉकेट में चला जाता है। तो आउटपुट का पिन हम जब भी लगाते हैं तो इसमें हमिंग का आवाज़ आता है, मतलब ये आईसी से ही प्रॉब्लम हो रहा है। अच्छा, इस बोर्ड का इसका नेगेटिव वायर हम हीट सिंक के साथ लगा दिए हैं। हीट सिंक के साथ कोई भी पिन, कोई शॉर्टेज नहीं है। ये जो इसका मिडिल का जो पिन है ये हीट सिंक के साथ रहता है, हर एक आईसी में ऐसा ही होगा, इसमें भी ऐसा ही है। अच्छा खैर, और बाकी कोई भी पिन हीट सिंक के साथ शॉर्ट नहीं है। ये जो पिन है ये पिन भी हीट सिंक के साथ शॉर्ट नहीं है। और ये पिन दूसरा कोई पिन के साथ भी, मतलब हीट सिंक के साथ शॉर्ट नहीं है। मतलब ये जो नेगेटिव वोल्टेज आ रहा है -15, इसके साथ ये पिन, कोई भी पिन शॉर्ट नहीं है, इधर भी कोई भी पिन शॉर्ट नहीं रहता है। अच्छा, एक चीज़ और देखते हैं, इसका पॉजिटिव जो सप्लाई है, पॉजिटिव सप्लाई के साथ, सॉरी, पॉजिटिव सप्लाई के साथ नेगेटिव पिन का शॉर्ट नहीं है। यहाँ पर भी, यहाँ भी कोई भी पिन के साथ कोई शॉर्टेज नहीं है। नेगेटिव के साथ तो शॉर्ट था ही नहीं, पहले से ही देख लिए थे। और ये जो पिन है इसके साथ भी कोई भी पिन शॉर्ट नहीं है, इसके साथ ये भी शॉर्ट नहीं है। तो फिर भी ये आईसी यहाँ पे सोल्डरिंग करने से ही, इस पिन को, आउटपुट पिन को सोल्डरिंग करने से ही शॉर्ट हो जाता है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, यहाँ एक पीएफ लगा हुआ है, यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा के इसका जो ग्राउंड होता है, नेगेटिव होता है, जो नेगेटिव लिया जाता है, उसके साथ एक रेजिस्टेंस, एक पीएफ, और यहाँ एक रेजिस्टेंस इसके साथ, इस पिन के साथ लगा हुआ रहता है, सॉरी, इस पिन के साथ लगा हुआ रहता है। ये रेजिस्टेंस, ये जो है ये इसके साथ लगा हुआ रहता है। मतलब इनपुट सिग्नल आता है इसमें, आउटपुट सिग्नल यहाँ से निकलता है, इनपुट सिग्नल के साथ लगा हुआ रहता है। तो इस आईसी में कोई शॉर्ट हमको दिख नहीं रहा है, फिर भी हम जब हम यहाँ पे लगाते हैं तो शॉर्ट हो जाता है। इधर से देखते हैं, ये आईसी, मतलब ये आईसी है, ये आईसी इधर से भी पूरा फ्रेश है, इधर से भी ये आईसी पूरा फ्रेश है। इसको यहाँ पे भी कोई फटा उटा नहीं है, कोई बास्ट नहीं किया है, फ्रेश आईसी है।
खैर जो भी हो, आगे देखते हैं क्या होता है। साउंड आ रहा है, साउंड में भी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे हम शॉर्ट करते हैं। इस बोर्ड में हम यहाँ पे इसको इस पोर्शन को हम पूरा थिनर से वॉश कर दिए हैं। यहाँ पे इतना गंदगी था, यहाँ के लाइन हमको पता नहीं चल रहा था कहीं पे शॉर्ट है या नहीं है, क्या है। इस एरिया को यहाँ से इस एरिया को हम थिनर से वॉश कर दिए हैं। और उसका ट्रैक भी सही से पता चल रहा है। अच्छा, अब देखते हैं इसमें वोल्टेज क्या होता है। शॉर्ट सर्किट जो था कहाँ से आ रहा है, क्या शॉर्ट हो रहा है, अब हम इसको देखते हैं। अभी इसमें हम सप्लाई देंगे। ऊपर के साइड में तो एक स्पीकर लगा हुआ ही, यहाँ तो मेरा एक स्पीकर लगा हुआ है। नेगेटिव को हम नेगेटिव से लगा, मतलब मीटर का नेगेटिव को हम यहाँ का नेगेटिव से लगा दिए हैं। अब इसमें हम सप्लाई देंगे। सप्लाई देके यहाँ पे हम जो पिन ओपन किया हुआ है, इस पिन को हम शॉर्ट करेंगे। शॉर्ट करके हम देखते हैं क्या होता है, कहाँ से शॉर्टिंग आता है, देखते हैं। सप्लाई दे दिए हैं। यहाँ पे इस बोर्ड में हम इस पोर्शन को यहाँ से यहाँ तक, इस पोर्शन को यहाँ से यहाँ तक हम थिनर से साफ़ कर दिए हैं। यहाँ हमको पता नहीं चल रहा था कि कहीं कुछ शॉर्ट आउट है या नहीं है, बहुत गंदगी भरा हुआ था यहाँ पे। तो हम थिनर से साफ़ करे हैं और ये सब जैसा था वैसे ही ओपन अभी भी है, ओपन ही है। अब हम इसमें देखते हैं, सप्लाई देके देखते हैं क्या होता है। इसमें हम सप्लाई देते हैं, सप्लाई दे के देखते हैं। हाँ, यहाँ तो सही है। अब इसको हम शॉर्ट करके देखते हैं, मतलब यहाँ पे हम जॉइंट करके देखते हैं। चिमटा से ही जॉइंट करेंगे। यहाँ तो कोई हमिंग का साउंड नहीं आ रहा है, मतलब कि सही हो चुका है। इसका हम एक बार वोल्टेज भी देख लेते हैं। पहले तो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा था, 15 वोल्ट आ रहा है। यहाँ भी सही होगा, -15। इसको शॉर्ट करने के बाद, मतलब यहाँ पे हम जॉइंट करने के बाद देखते हैं वोल्टेज क्या होता है। जॉइंट कर दिए हैं, अब देखते हैं वोल्टेज। वोल्टेज तो ठीक है, वोल्टेज भी सही आ रहा है। मतलब यहीं पे कहीं फॉल्ट शॉर्ट, अगर यहाँ पे कहीं शॉर्ट रहता, यहाँ पे तो कोई कनेक्शन है ही नहीं। यहाँ से 2 रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ से यहाँ पे पीएफ लगा हुआ है, और यही तो आ रहा है आउटपुट के साथ लगा हुआ है। कैसा कैसा फॉल्ट आ जाता है, कहाँ से क्या होता है। अच्छा ठीक है, इसको हम सोल्डरिंग करते हैं और इस स्पीकर के साथ, सॉरी इसका आउटपुट के साथ एक स्पीकर लगाते हैं, लगा के देखते हैं क्या साउंड आता है या नहीं। इसमें हम इस पिन को सोल्डरिंग कर दिए हैं, इसको सोल्डरिंग कर दिए हैं। और यहाँ जो ऊपर का तार लगा हुआ था, ऊपर के यहाँ पे हम स्पीकर लगाए थे। इसको नेगेटिव तो कॉमन रहता है, पूरा बोर्ड में एक ही नेगेटिव रहता है, आउटपुट का नेगेटिव। तो इस नेगेटिव को हम रहने दिए और यहाँ पे जो स्पीकर का तार लगाए थे, इसको हम निकाल के इस आईसी के साथ जो स्पीकर का तार लगा हुआ है, इसके साथ हम यहाँ पे लगाए हैं। सिर्फ यहाँ पे जो 104 पीएफ लगा हुआ रहता है, कोशिश करते हैं दिखाने का। यहाँ पे जो 104 पीएफ लगा हुआ रहता है, यहाँ से यहाँ, इसको हम निकाल के रखे हैं। इसको अभी हम लगाए नहीं हैं,
तो इससे खास कोई अंतर पड़ता नहीं है। इसको हम अगर आईसी सही रहा, अगर सर्किट मतलब सही हो जाता है तो इसको हम लगा देंगे। इसमें हम सप्लाई देते हैं, सप्लाई दे के देखते हैं क्या होता है। सप्लाई तो दे दिए, अब आईसी साउंड तो आ रहा है। साउंड आ रहा है, यहाँ भी साउंड आ रहा है। इसका साउंड कम ही रहता है क्योंकि ये जो छोटा स्पीकर रहता है उसमें लगा हुआ रहता है। मतलब कि ये ओके हो गया है। अजब अजब सा फॉल्ट होता है। इस आईसी को हम नया भी लगाए हैं। यहाँ पे जो आईसी था, ये आईसी को हम नया लगाए हैं। पहले जो आईसी था उसको निकाल के इस आईसी को नया लगाए हैं। फिर भी हमको फॉल्ट मिल नहीं रहा था, कहाँ से क्या हो रहा है। इसलिए हमने सोचा कि इसका हम वीडियो करते हैं। वीडियो करते करते जब हम इसको यहाँ पे वॉश करें, तब यहाँ पे जो सोल्डरिंग किया हुआ था, सोल्डरिंग को भी साफ़ किए। तार और बहुत लगा हुआ था यहाँ पे, तो सब तार को निकाल दिए हैं। कहीं से क्या शॉर्ट होता था, यहाँ पे हमको शॉर्ट होने से यहाँ पे आईसी कहाँ डिस्टर्ब करेगा हमको पता नहीं चला। खैर जो भी हो, ये बोर्ड ओके हो गया है। अगर पसंद आता है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स।